ਡੇਟਾਬੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਭੇਜਣਾ ਬੈਕ ਕਰਕੇ ਮਤਲਬ ਜਿਹੜਾ ਯੂਜ਼ਰ ਮੀਨਸ ਸਟੂਡੈਂਟ ਇਜ਼ ਯੂਜ਼ਰ ਤੋਂ ਇਸ ਕੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਯੂਜ਼ਰ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹਦਾ ਡੇਟਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਭੇਜਣਾ ਬੈਕ ਐਂਡ ਤੇ ਟੇਬਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਆਪਣਾ ਟਾਰਗੇਟ ਹੈਗਾ ਸਿੰਪਲੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ ਫੋਲਡਰ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਆਪਣਾ GPS faculty this one do page banaye si itthon data input hunda hai te itthe data agge jaake utthe screen te display ho janda just to give the confirmation ke eh data unne enter kita hai asi user ne to ese page te apan agar apan chahnde hai ke itthon back ja sake matlab data check karan to baad agar sahi nahi hega ta then he can alter the data otherwise डायरैक्टली आप इतों भी अपडेट कर सकते हैं डाटा तो इतने ही अपना डेटा टेबल के इंसर्ट करना या अगले पेज पर जाके करना वो अपनी इच्छा है फिलहाल आप इतने ही इंसर्ट कर देने टेबल के डेटा बैकएंड से टेबल के भेजना ये दो पेज सी अपने एक बार थोड़ा रिफ्रैश कर लें पेजिस पेज सगा एडिट कर लें दूसरा पेज सी अपना ए वाला Good morning, sir. Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Good morning. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੋ ਪਾਸਿਓਂ ਸ਼ੋਅ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੋਊਂਗਾ ਇੱਕ ਮੈਂ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਤੇ ਇੱਕ ਡੈਸਕਟਾਪ ਤੋਂ ਦੋ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੋਂ ਔਰ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਮੈਂ ਆਈ ਹਾਂ ਦੋਨੋਂ ਪਾਸੇ ਮਾਈਕ ਸਹੀ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਨਾ ਸਾਊਂਡ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੋਂ ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਸਾਊਂਡ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਸਰ ਸਕਰੀਨ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੀ ਸ਼ੇਅਰ ਕੀਤੀ ਹਾਂਜੀ ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ ਗੁੱਡ ਮਾਰਨਿੰਗ ਹਾਂਜੀ ਮੈਂ ਉਹ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਕਲੀਅਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਦੋ ਵਾਰ ਸ਼ੋਅ ਰਿਹਾ ਹੋਊਂਗਾ ਦੋਨੋਂ ਵਾਰ ਮੈਂ ਹੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਕੰਪਿਊਟਰ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਮੋਬਾਈਲ ਤੋਂ ਹਾਂਜੀ ਮੈਡਮ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ ਦੋ ਪੇਜ ਬਣਾਏ ਸੀਗੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪੇਜ ਤੋਂ ਡੇਟਾ ਦੂਜੇ ਪੇਜ ਤੇ ਜਾ ਰਿਹਾ ਤੇ ਉੱਥੋਂ ਆਪਾਂ ਦੂਜੇ ਪੇਜ ਤੇ ਜਾ ਕੇ ਇਹਨੂੰ ਅਪਡੇਟ ਕਰਨਾ ਹੁਣ ਡੇਟਾਬੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਟਾ ਭੇਜਣਾ ਸਿੰਪਲੀ ਆਪਾਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਰਿਵਿਊ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਇਹ ਪੇਜ ਸੀਗਾ ict.php ਦੇ ਨਾਮ ਤੋਂ ਇੱਥੋਂ ਡੇਟਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਐਂਟਰ ਕਰੇਗਾ ਆਪਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਸੀਗੇ ਵੀ ਇੱਥੋਂ ਡੇਟਾ ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ ਐਂਟਰ ਕਰਨਾ ਜੋ ਵੀ ਉਹਦਾ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਵਗੈਰਾ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਇੰਸਰਟ ਕਰਾਂਗੇ ਵੈਸੇ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਰਾਈਟ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਜਾਂ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹਦੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਫਾਰਮੈਟਿੰਗ ਬਾਅਦ 'ਚ ਕਰਾਂਗੇ CSS ਉਹ ਤਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟੈਕਨੀਕਲ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੈ ਫਿਲਹਾਲ ਟੈਕਨੀਕਲ ਗੱਲਾਂ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰ ਲਾਂਗੇ ਸਟੂਡੈਂਟ ਦਾ ਮੇਲ ਸਿਲੈਕਟ ਆ ਔਰ ਕਿਹੜਾ ਸਬਜੈਕਟ ਆ ਔਰ ਜਿੰਨੀ ਵੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਪਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਵੀ ਕੈਨ ਜਸਟ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸਮਝਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਕਿੱਦਾਂ ਫੀਲਡ ਪਾਉਣੇ ਸੀਗੇ ਆਪਾਂ ਦੂਜੇ ਪੇਜ ਤੇ ਚਲੇ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਦੂਜੇ ਪੇਜ ਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਜਸਟ ਟੂ ਗਿਵ ਦਾ ਕਨਫਰਮੇਸ਼ਨ ਕਿ ਕੀ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਆਪਾਂ ਨੇ ਐਂਟਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਬੱਚੇ ਦਾ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਜਾਂ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਇਹ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੀ ਕਲਾਸ ਥਰਡ ਹੈਗੀ ਆ ਤੇ ਬੱਚਾ ਮੇਲ ਹੈਗਾ ਤੇ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਹੈਗਾ ਇਹ ਡੇਟਾ ਤਾਂ ਬਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋ ਗਿਆ ਖਤਮ ਹੋ ਗਿਆ ਬਟ ਇਹਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪਰਮਾਨੈਂਟ ਸਟੋਰ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਵੀ ਨੀਡ ਟੂ ਸੇਵ ਇਟ ਇਨ ਆ ਬੈਕ ਐਂਡ ਆਪਾਂ ਨੇ ਟੇਬਲ ਬੈਕ ਐਂਡ ਡੇਟਾਬੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਸੇਵ ਕਰਨਾ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਬੈਕ ਐਂਡ ਤੇ ਡੇਟਾਬੇਸ ਤਿਆਰ ਕਰਨਾ ਹੋਏਗਾ ਡੇਟਾ ਸਟਰਕਚਰ ਬਣਾਉਣਾ ਹੋਏਗਾ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸੀਗਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕੀ ਚਾਹੀਦਾ ਹੁੰਦਾ ਇੱਕ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਡੇਟਾਬੇਸ ਬਣਾਉਣਾ ਜਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਡੇਟਾਬੇਸ ਆ ਉਹ ਵੀ ਯੂਜ਼ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਸ ਡੇਟਾਬੇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਟੇਬਲ ਬਣਾਉਣਾ ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡੇਟਾ ਸਟੋਰ ਕਰਨਾ ਟੇਬਲ ਨਵਾਂ ਬਣਾਉਣਾ ਜਾਂ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਯੂਜ਼ ਕਰਨਾ ਦੈਟ ਡਿਪੈਂਡਸ ਮਤਲਬ ਡੇਟਾਬੇਸ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ ਯੂਜ਼ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਪਾਰਟੀਕੁਲਰ ਡੇਟਾਬੇਸ ਦੇ ਅੰਦਰ ਟੇਬਲ ਬਣਾਵਾਂਗੇ ਡੇਟਾਬੇਸ ਬਣਾਉਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇੱਕ ਸਟੈਪ ਮਿਸ ਹੋ ਗਿਆ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਯੂਜ਼ਰ ਜਾਂ ਤਾਂ ਆਲਰੇਡੀ ਐਗਜ਼ਿਸਟਿੰਗ ਯੂਜ਼ਰ ਆ ਉਸ ਡੇਟਾਬੇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਯੂਜ਼ਰ ਨੂੰ ਅਟੈਚ ਕਰਦਾਂਗੇ ਜਾਂ ਨਵਾਂ ਯੂਜ਼ਰ ਆਪਾਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਉਹ ਯੂਜ਼ਰ ਨੂੰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਰਾਈਟਸ ਦੇਣੇ ਆ ਕਿ ਉਹਨੂੰ ਡੇਟਾ ਡੇਟਾ ਦੇ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਰਾਈਟਸ ਹੋਣੇ ਚਾਹੀਦੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਡੇਟਾ ਇਨਸਰਟ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਟੇਬਲ ਨੂੰ ਆਲਟਰ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਟੇਬਲ ਨੂੰ ਡਿਲੀਟ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਰੀਨੇਮ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਔਰ ਡੇਟਾ ਨੂੰ ਰਿਟਰੀਵ ਕਰਨ ਦਾ ਰਾਈਟ ਕਈ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਪਾਂ ਯੂਜ਼ਰ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਡੇਟਾ ਰਿਟਰੀਵ ਕਰਨ ਦੇ ਰਾਈਟਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਡੇਟਾ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਡੇਟੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਮੋਡੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨਵਾਂ ਡੇਟਾ ਇਨਸਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਰਾਈਟ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਤਾਂ ਅਕੋਰਡਿੰਗ ਟੂ ਆਪਾਂ ਡਿਫਰੈਂਟ ਡਿਫਰੈਂਟ ਯੂਜ਼ਰਸ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਈ ਵਾਰ ਆਪਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਇੱਕ ਯੂਜ਼ਰ ਬਣਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਕੈਨ ਸੀ ਓਨਲੀ ਵਿਊ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਦੇ ਕਾਂਟ ਆਲਟਰ ਦਾ ਰਿਜ਼ਲਟ ਐਂਡ ਅ ਕਲਾਸ ਇੰਚਾਰਜ ਕੈਨ
insert and delete or everything, all rights are having with the class in charge, but only for the students, they can only view the, so alag alag users apna us te accordingly bana sakde hain. Ta ek var main pehla banana sikhaya si ke tonu kitan database banana te kitan ode vich user banana te kitan user nu add karna te us to baad kitan table banana hai, table banan to baad data apan ne connectivity karni hai apne database di php de naal, connectivity karan to baad data ek var insert karna hai. Te ek var refresh kar lenne hain sara starting to कि कितना अपने डेटाबेस बनाना सीखा. डेटाबेस बनाने के लिए सिंपली यू विल गो हेयर डेटाबेस विजर्ड. ये बिल्कुल कंट्रोल पैनल का होम पेज है. स्टार्टिंग दे अपने खोलिया वेरी फर्स्ट पेज ही खुलता. उस तो बाद इतों डेटाबेस बाजार के ना सब तो पहला टास्क है, मैं थोड़ा रिपीट कर रहा हूं. सब तो पहला अपने डेटाबेस बनाना है. डेटाबेस के अंदर यूजर यूजर नू पासवर्ड भी सैट करना पड़ेगा. यूजर का यूजर अपने पासवर्ड नाल ही लॉगिन कर सके. यूजर नू प्रिविलेजस देनी है कि केड़े केड़े राइट्स अपने यूजर नू देने हैं. उस तो बाद टेबल क्रिएट करना जिसे विच डेटा बैकएंड से जाएगा स्टूडेंट. प्रोसैस स्टैप्स क्लीयर है. रिपीट कर रहे हैं, डेटाबेस यूजर यूजर का पासवर्ड और यूजर नू डेटाबेस के नाल लिंक करना है तो उन्होंने राइट्स देने हैं. तो वेरी फर्स्ट थिंग वी नीड टू मेक द डेटाबेस. जो मैं रिपीट कर रहा हूं एक बार, डेटाबेस पहला भी अपना कर चुके हैं, जस्ट रिपीटिंग. तो डेटाबेस का नाम रख लें अपना GPS students record. मान लो मैं डेटाबेस का नाम रख लिया स्टूडेंट्स रिकॉर्ड. तो कोई डेटाबेस का नाम है उस वक्त H190314H _GPS_students_record. ये है कंप्लीट नेम, नॉट दिस ओनली. ये बाय डिफॉल्ट पहले ही अटैच किया होंगे. तो अगे इन्ना तो पहले इन्ना नाम तो डेटाबेस का पहले ही होएगा. तो वी हैव टू ऐड सम मोर, अपने एक नवा ऐड करता है. तो नेक्स्ट स्टेप पे चलेंगे. मैक्सिमम 54 करैक्टर्स कैन हैव अ डेटाबेस नेम. देन दिस इज द यूजर नेम. क्रिएट अ डेटाबेस यूजर. हम अपने यूजर बनाना नवा. तो इस जो डेटाबेस अपने बनाया हम डेटाबेस नोट करते जाने अपना साइड से साइड नोट करते जाइए ता जो अपना भूलना जाइए एंड. We are noting down. तो भाई अपने डेटाबेस बनाया गया. डेटाबेस इज दैट इज एच. ये अपना डेटाबेस है. दिस इज कंप्लीट नेम ऑफ द डेटाबेस. तो डेटाबेस अपने बनाया, इन नोट कर लिया एक बार. नोट करते जाना बहुत जरूरी है. बाद डिफिकल्ट हो जाता फाइंड आउट करना कि डेटाबेस का नाम की रखा सी, यूजर का नाम की रखा सी, ते अगे अगे की. उस तो बाद अपना टारगेट है यूजर बनाना. अपने यूजर का नाम आप सोच लो कोई वधिया नाम रख लें. मान लो आप नाम रख लें हरदविंदर सिंह. यूजर का नाम मान लो हरदविंदर सिंह रख लें. यूजर अपना तो यह पासवर्ड रखना अपने अगे. पासवर्ड पासवर्ड रख लें स्पैशल एट द रेट 123. मान लो अपने पासवर्ड रख लिया. तो सब तो पहला यूजर क्रिएट करना. ये चीजा नोट करनी है ना जरूरी है, अदरवाइज वेरी डिफिकल्ट फॉर अस टू फाइंड आउट. तो भाई हम यूजर का कंप्लीट नेम है ए भी ऐड होना है. तो यूजर का जो नेम है नोट पैड लिखा है, दैट इज नॉट अ कंप्लीट. दिस इज अ कंप्लीट यूजर नेम H190314H_Hardwinder Singh एंड द पासवर्ड इज दिस स्पेशल @123. तो दिस इज पासवर्ड. इट विज आस्क अगेन टू वेरीफाई. वेरीफाई करने के लिए पासवर्ड अपना 87% स्ट्रोंग है, वेरी स्ट्रोंग है. तो दैट्स ओके गुड. तो दिस इज आर यूजर नेम एंड दिस इज आर पासवर्ड एंड देन क्रिएटेड. देन प्रिविलेजेस केड़ियां देनी अपने टेबल नू ऑल्टर करन दा. क्रिएट टेंपरेरी टेबल्स और डिलीट इवेंट. मैं हरदविंदर सिंह नू सारियां प्रिविलेजेस देना चाहना था. आई कैन गिव ऑल प्रिविलेजेस एंड मेक चेंजेस. तो होर इस डेटाबेस के ना होर यूजर ऐड करना चाहते हैं, होर भी कर सकते हैं. मान लो उन्होंने अलग प्रिविलेजेस देना चाहते हैं. एक डाटाबेस में आप मल्टीपल यूजर्स अटैच कर सकते हैं, किसी किसी को अलग अलग प्रिविलेजेस के नाल या सेम प्रिविलेजेस के नाल. एक डेटाबेस के विच मल्टीपल यूजर कैन वर्क. हरेक को अपना राइट होएगा और कोई भी ऑल्टरेशन होंगी है टेबल से जो यूजर करेगा अपने को रिकॉर्ड होएगा भी यह जी टेबल के ऑल्टरेशन की है पार्टिकुलर यूजर तो हुई है. ऐसे नहीं है कि कोई होर से आप ब्लेम कर सकते हैं. किसी ने गलती ना बच्चे का नाम डिलीट हो गया, दैन इट विल बी रिकॉर्डेड
from which user it has been deleted. So we can't blame to each other. अगर पांच यूजर बनाए तो पांच यूजर्स दे अलग अलग यूजर्स एड होंगे विच. I think up to here it is clear. This is our database name, this is our username, and this is our password. So let us start. हुण अपना टारगेट हैगा इत्थे आके अपने पहला तो डेटाबेस नाल कनैक्टिविटी करनी है अपने पेज की. अपने पेज की डेटाबेस नाल कनैक्टिविटी करनी है तो कनैक्टिविटी करने के लिए अपना अलग अलग वेरीएबल लै लें. पी एच पी के वेरीएबल लैन का सिंपल तरीका है, वेरी सिंपल. अगर आपने वर्ड के नाल डॉलर लगाता दैट मीनस दैट इज अ वेरीएबल. अगर आप सिंपल लिख रहे हैं तो एरर है और कुछ नहीं है. अगर आप इको लिख के लिख रहे हैं तो वी वॉन्ट टू प्रिंट दैट वैल्यू. तो मैं सब तो पहला एक वेरीएबल ले लेना, दैट इज सब तो पहला अपने लेना होंगे सर्वर नेम. केस सेंसिटिव तो है नहीं, पर मेरे ख्याल पी एच पी केस सेंसिटिव है तो एस कैपिटल रखे तो अगर भी अपन एस कैपिटल ही यूज करा. सर्वर नेम आप लोकल होस्ट ही रखा बिकॉज अपना डेटाबेस सेम सर्वर पर ही है. अगर डेटाबेस किसी और सर्वर पर होंगे जेडे और अपना कम टेबल किसी होर सर्वर पर होंगे दैन वी गिव दैट सर्वर नेम. वह पूरा आई पी एड्रैस या पूरा वह कंप्लीट आई पी एड्रैस आपको ऐड करना. आर आर यूजर इज ऑन द सेम डेटाबेस इज ऑन द सेम प्लेटफॉर्म मतलब सेम सर्वर. तो लोकल होस्ट ही करता अपने सर्वर नेम. दैन नैक्सट इज यूजर नेम. यूजर का मैं यू कैपिटल रख रहा तो अगर भी अपना यूजर नेम रखा. यूजर नेम एक डबल कोर्स के लिखना एक अपने स्ट्रिंग ले लिया एक वर्ड ले लिया वर्ड. सर्वर नेम ये सेव किया. यूजर नेम अपने बनाया हरदविंदर सिंह दिस वन कंप्लीट. ये ध्यान रखियो पूरा यूजर नेम है. तो दिस इज द यूजर नेम. दैन पासवर्ड. पासवर्ड का भी मैं पी कैपिटल रखे सेम एग्जैक्टली. दैन डबल कोर्स के पासवर्ड रखे स्पैशल एट द रेट 123 एंड इज अ सेमी कॉलम. उस तो बाद डाटाबेस का नेम. डेटाबेस नेम डी नेम या डेटाबेस नेम वट एवर द वेरीएबल. थानू पूरी फ्रीडम है किड़ा नेम आप देना चाहते हैं. डेटाबेस नेम लिखना चाहते हैं डी नेम लिखना चाहते हैं वट इज यूअर चॉइस. डेटाबेस का नेम अपने दिस वन दिस इज आवर डेटाबेस नेम. सर्वर नेम का वेरीएबल रखा वो लोकल होस्ट बिकॉज आर सेम सर्वर सेम ही है. तो लोकल लोकली आप मतलब सेम सर्वर से ही अपना डेटाबेस है. सेम सर्वर से ही आप काम कर रहे हैं. अगर किसी होर सर्वर से डेटाबेस हों मान लो आप किसी होर सी बी एस ई के सर्वर न अपने पेज में कनैक्ट करना तो उतों आप लैना पैना उन्होंने सर्वर का पूरा आई पी एड्रैस अपना लोकली है. तो इसलिए अपने लिखता लोकल होस्ट समॉल लिखना लोकल होस्ट विदाउट स्पेस. And then username. Username दे विच स्पेस नहीं होनी चाहिए. We declared it in the beginning. At the underscore नाल कनेक्टिविटी हो गई सी ऑटोमैटिकली. हरदविंदर सिंह आपने रखा सीगा ये बाय डिफॉल्ट उन्हें पहला अटैच करता है अगे. तो पासवर्ड की अपन पूरी फ्रीडम सी बस एक स्पैशल करैक्टर और एक नमैरिक एक कैपिटल लैटर और एक समॉल लैटर. एक कंडीशन सुनी है वेरी स्ट्रोंग पासवर्ड के लिए एक कैपिटल लैटर है बाकी समॉल लैटर भी है स्पैशल करैक्टर भी है एट द रेट एंड नमैरिक वैल्यूज भी है 1, 2, 3 और दैन डेटाबेस नेम अपने रखा सीगा GPS underscore student record. इन अपने रखा सी इन्हें नाल खुद पहला ऑटोमैटिकली अटैच करता. तो इतने तक अपना डीबी नेम बन गया. तो हुण अपने इनू कनैक्ट करना. फॉर कनैक्टिंग अपना एक होर वेरीएबल लवेंगे डॉलर कनैक्शन. कुछ भी ले सकते हैं कनैक्शन पूरा लिखना है वट एवर यूअर चॉइस यू कैन राइट. मैं नॉर्मली डॉट डॉलर सी ओ डबल एन लिख देना इजकल टू न्यू याद ही कर लो लाइन. वैसे इतना मैमरी असाइन कर दे उन्हें जावा दे विच होंदा है फंक्शन ते वेरीएबल लेके उन्हों अगे मैमरी असाइन करना ए दा वर्ड होंदा है. इहदे लई एक फंक्शन हैगा. फंक्शन हैगा माई एस क्यू एल आई. माई एस क्यू एल आई this is an inbuilt function. This is not a user defined. MySQLE is a inbuilt function. And ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ 4 ਵੇਰੀਏਬਲ ਪਾਉਣੇ ਨੇ. 4 ਵੇਰੀਏਬਲ ਨੇ 4 ਪੈਰਾਮੀਟਰਸ ਭੇਜਣੇ ਨੇ. ਪਹਿਲਾ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਇਹਨੂੰ ਭੇਜਣਾ ਸਰਵਰ ਨੇਮ. ਸਰਵਰ ਨੇਮ ਡਾਇਰੈਕਟ ਲੋਕਲ ਹੋਸਟ ਲਿਖਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਆ. ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਰਾਈਟ और मैं ये वेरीएबल लिया हुआ है ऑलरेडी. दैन आई विल यूज दैट वेरीएबल डॉलर
सर्वर नेम। देखो अगर डायरेक्ट लिखना चाहते हैं तो यू विल राइट इन द डबल कोट्स, अगर वेरिएबल का नाम लिखना चाहते हैं तो यू कैन राइट दैट वेरिएबल नेम। दैन सैकंड पैरामीटर है ये यूजर नेम, तो डॉलर यूजर नेम। थर्ड पैरामीटर था पासवर्ड, पासवर्ड अपने ऊपर डिक्लेयर किया पासवर्ड। एंड फोर्थ पैरामीटर है डाटाबेस नेम, जिहड़ा अपने लिया है डी नेम। ये अपना कनैक्ट हो गया या नहीं होया ये चेक करने के लिए, वैसे कनैक्शन इतनी तक ही हो जाता है, अगर नहीं होया तो आपको एरर आ जाएगी। अगर कनैक्ट हो गया तो इट विल गिव यू अ मैसेज सक्सैसफुल, ऑटोमैटिकली नहीं देगा, तो ये भी अपन कम करना पड़ेगा। उसके लिए आप चेक करेंगे इफ कनैक्शन, कनैक्शन का सी ओ डबल एन लिया ना अपने, लिंक लिस्ट कर देने सी प्लस प्लस के होंगे फंक्शन अगे कॉल करने के लिए, कनैक्ट अंडर स्कोर एरर। अगर तो एरर है दैन इट विल प्रिंट द मैसेज, कनैक्शन डिसकनैक्ट हो जाएगा और अपन मैसेज देगा कनैक्शन एरर। जो भी मैसेज तुम लिखना चाहते हैं यू कैन राइट। तो कनकैटीनेशन लिए पीरियड यूज करते हैं इतने, आई टोल्ड यू अर्लीयर जिम्मे जावा के आप नॉर्मली प्लस का सिंबल यूज करते हैं कनकैटीनेशन नहीं, पी एच पी के पीरियड यूज होंगे, इन पीरियड कहने फुल स्टॉप न। तो क्या एरर है, क्यों नहीं कनैक्ट हो रहा, तो वह डिस्प्ले कराने के लिए आप इतने कनैक्ट एरर प्रिंट कर सकते हैं, समॉल दे विच ही आएगा कनैक्ट समीकरण। अदरवाइज इको congratulations, your database has been connected। हुण आपां चेक करते हैं कि अपना डेटाबेस कनैक्ट होया या नहीं। सिर्फ अपने डेटाबेस नाल कनैक्टिविटी की है, जस्ट अगर सा मैसेज प्रिंट हो गया congratulations तो दैट मीनस कनैक्टड, अगर नहीं होया तो कनैक्शन के एरर है, इफ देयर इज एरर इन कनैक्शन दैन इट विल प्रिंट कनैक्शन एरर। एंड द वट इज द एरर, क्या एरर है वो मैसेज यहाँ पे कनैक्शन एरर कनैक्ट एरर से ढूंढ लेगा कि वट इज द एरर। सेव करता अपने, क्लिक करते हैं बैक, सबमिट करेंगे, कंग्रेचुलेशन योर डाटाबेस हैज बीन कनैक्टेड। अपना डेटाबेस कनैक्ट हो चुका है जी, बताइया हो गया। मैं ब्रेक कर देना इतों, बाई चांस मैं कोई गलती कर देना इतने, सपोज मैं पासवर्ड गलत भर देना तो एरर आएगा कि तुम्हें एक्सैस नहीं है इन यूज कर, यू आर नॉट हैविंग एक्सैस। 1 2 3 सी मैं 1 4 1 2 4 करता, नाउ इट विल नॉट कनैक्ट, कनैक्ट नहीं होएगा, तो आपको मैसेज देगा कि यू आर नॉट असैसीबल, कनैक्शन एरर एक्सैस डिनाइड, तुम एक्सैस नहीं है कनैक्टिविटी का। देखो ये मैसेज आ गया कनैक्शन एरर एक्सैस डिनाइड, क्योंकि अपने पासवर्ड रॉन्ग भर रहे थे। अगर मैं सही पासवर्ड भर रहे तेन बाई चांस मैं डेटाबेस का नाम गलत भरता, डेटाबेस का नाम भरता, डेटाबेस नॉट फाउंड वगैरह कुछ ऐसा आंसर आएगा, जस्ट वी कैन सी सेव हो रहा डाटा। यू विल क्लिक हियर, कनैक्शन एरर एक्सैस डिनाइड, इतने भी एक्सैस डिनाइड रही मैसेज दे रहा। वैसे रीजन इतने यह है कि डेटाबेस नॉट फाउंड आना चाहिए, चलो वट एवर द रीजन इस, तो अपने सब कुछ सही करता, यूजर नेम भी सही भरया, पासवर्ड भी सही भरया, यूजर नेम एवरीथिंग वी हैव फुली कंप्लीटेड करेक्टली, दैन वी विल सी दैन मैसेज कंग्रेचुलेशन योर डाटा हैज बीन डाटाबेस हैज बीन कनैक्टेड। तो डेटाबेस कनैक्टिविटी के आई थिंक एवरीथिंग इज क्लीयर, अगे वधिया भी चलो अगर नहीं रिस्पोंस आता आप यही मानते हैं कि थोड़ा क्लीयर है, नहीं क्लीयर होता यू शुड आस्क। चलो अगे वधते जी, तो हुण अपना टारगेट की हैगा कि आपने जो डेटा एंटर करवाया यूजर को, मीनस
serial number, class which we have selected, gender which we have selected, and the subject we have selected, ये अपने backend के table दे बिच add करना है. Am I audible? Yes, sir. Yes, sir. हाँ, okay, okay. मैं बोली जा रहा हूँ कि आवाज ही नहीं आ रही. शुक्रिया, थैंक यू. तो इधर ही अपन को टेबल तो होना चाहिए ना बैकएंड पे. फिलहाल अपन ने डेटाबेस बनाया, यूजर नेम बनाया, डेटाबेस बनाता है, यूजर नेम बनाया, यूजर का पासवर्ड भी सेट करता है, यूजर को अटैच भी करता उस पार्टिकुलर डेटाबेस के नाल. ये जरूरी है भी यूजर नेम जो यूजर जो भी अपने बनाया दैट यूजर शुड बी अटैच टू दैट पार्टिकुलर डेटाबेस. एक यूजर मल्टीपल डेटाबेस के नाल भी अटैच कर सकते हैं. मान लो ये यूजर अपने जीपीएस स्टूडेंट रिकॉर्ड नाल अटैच किया, यह सेम यूजर किसी होर डेटाबेस के नाल भी कनैक्ट कर सकते हैं. तो नाउ वी आर ट्राइंग, वी विल मेक दैट टेबल जिथे अपना डेटा सेव होना बैकएंड पे. आप बना गए टेबल, टेबल का नाम रखांगे आप टेबल नेम, टेबल नेम रखांगे स्टूडेंट प्रोफाइल. मैं काफी बना चुके हैं ऑलरेडी टेबल, सेम नेम दे दो टेबल, सेम डेटाबेस नहीं हो सकते बस डेटाबेस तो डिफरेंट है. चलो फिर भी चलो डेटाबेस सिंपल है तो स्टूडेंट प्रोफाइल रख लेने का नाम जून रख लेना कोई चक्कर. टेबल का नाम रखांगे स्टूडेंट प्रोफाइल जून. ये फील्ड रखांगे आप, पहला फील्ड होगा आप सीरियल नंबर. इसकी डेटा टाइप रखांगे टेक्स्ट, क्योंकि ये तो कोई न्यूमेरिक ऑपरेशन परफॉर्म नहीं करना चाहे अपन नंबर वैल्यूज भी पा रहे हैं. नंबर्स के टेक्स्ट, टेक्स्ट के नंबर्स भी एंटर कर सकते हैं, अदरवाइज यू कैन डिसाइड इट एज इंटीजर आल्सो, नो प्रॉब्लम. एंड दैन सैकेंड चीज अपन ने एड करनी है क्लास. तो क्लास विल बी वैर कैर, वैर कैर का मतलब होंगे जो रूपल मैडम वैर कैर का मतलब होंगे वेरिएबल करैक्टर. मैं लिखे ना पांच, मतलब पांच तो घट कोई भी करैक्टर आप एंटर कर सकते हैं, मैक्सिमम फाइव. अगर आप सिंपली कैर लिखते हैं तो मीनस आप ही एंटर करने पैणगे, पांच तो घट या पांच तो वत नहीं एंटर कर सकते. नाउ वी कैन एंटर लैस दैन इक्वल टू फाइव, मतलब वेरिएबल वेरिएशन हो सकती है, मतलब मैक्सिमम पांच होने के पांच तो वत नहीं होने चाहिए. इफ आई एम डिफाइनिंग सिंपली कैर दैट मीनस फाइव ही होने चाहिए, सो दैट्स व्हाई वी आर डिक्लेयरिंग इट एज अ वैर कैर. और अदरवाइज अपना है एक जेंडर, जेंडर के विच अपना एक ही करैक्टर एंटर कराना, दैन यू कैन टेक सिंपली कैर वन. एम और एफ ही एंटर करवा रहे हैं इतने, आप वी आर नॉट गैटिंग मोर दैन दैट, तो इतने सिंगल करैक्टर लै सकते हैं. तो एक अपने लिया सब्जेक्ट, सब्जेक्ट वैर कैर पंद्रह. तो नाउ वी विल क्रिएट द टेबल इन दिस डेटाबेस. कीप इन माइंड किस डेटाबेस के बना रहे हैं, इन दिस डेटाबेस वी विल क्रिएट द टेबल. ये चीजें आप पहले नाल दी नाल नोट करते जाइए ना, नोट पढ़ते तो ईजी रहता. हूँ मैं कर रहा थोड़े नाल थोड़ा जिम्मे सबक लिया पहला, अदरवाइज मेरी हैबिट नहीं होंगी सी. मैं डेटाबेस के जो चीजा अपनी नोट पढ़ते नोट नहीं सी करता हूँ साइड से ना, मेरे बहुत घट आदत है, जिद करके बड़ी मुश्किल आनी है बाद फाइंड आउट करने. जिहड़ा काम तुहाडा 5 मिनट दा उहनूं तुहानूं 10-15 मिनट उहनूं लभण च लग जांदे आ. मैं किहड़े टेबल दा बनाया सी, उह किहड़े टेबल च जा रहा, 50 टेबल बना चुके हैं इत्थे. तो अगर प्रॉपरली आपां हर चीज़ दा ना डाकूमेंटेशन करदे जाइए ना नाल दी नाल, इहदे दो तीन फायदे आ. एक तो तुसीं नहीं उलझदे, तुहाडा टाइम बच जांदा, जिहड़े 10 मिनट तुहानूं टेबल लभण लगणे उहने तुहाडा काम हो जांदा. सैकंड थिंग, मान लो मैं डाकूमेंट बना के रखे हुए आ साइड ते प्रॉपरली, तो बाई चांस ये काम अगे अनु मैडम ने करना तो मैं उन्होंने डॉकूमेंट हैंड ओवर कर सकता हूँ, देख के समझ लेंगे कि सर ने आह टेबल इस काम लिए बनाया हुआ है, इतने डेटा स्टोर कर रहे हैं, इतों डेटा रिट्रीव कर रहे हैं, ये इन्होंने डेटाबेस नंबर नेम लिखा हुआ है, इतने यूजर अटैच किया हुआ है. तो दे कैन कंटिन्यू विद द सेम सेम प्रोजेक्ट. अगर मैं नहीं डॉकूमेंट रख रहा तो मैं वर्बली समझावगा उन्होंने, जब मैं समझाए बिना ही बाई चांस कोई एमरजेंसी आई है लैफ्ट समवेयर एल्स, तो डॉक्यूमेंट भी नहीं पिछले छट के गया, तो दैट विल बी अ वेरी मच डिफिकल्ट फॉर द अदर इंजीनियर टू कंटिन्यू विद द सेम प्रोजेक्ट. तो डॉक्यूमेंटेशन की हैबिट बहुत जरूरी है, अपने डॉक्यूमेंट नाल दी नाल जरूर बना रहे हैं. टेबल का स्ट्रक्चर छोटा जिहा डॉक्यूमेंट बना रहे हैं, मैक्सिमम डॉक्यूमेंट्स होंगे है टेक्निकल डॉक्यूमेंट्स कहने हैं. तो एक यूजर गाइड भी होंगी हैगी, नाओ यूजर गाइड के लिए जो यूजर के लिए बनाने जिम्मे आप एक वीडियो ट्यूटोरियल भेज दें भी प्रोजेक्ट यूज कितना करना. यह टैक्निकल डॉक्यूमेंट्स होंगे कि अगर थोड़ा वर्क किसी होर अगे किसी होर परसन ने सेम प्रोजेक्ट से कंटिन्यू करना, तो वो आप डॉक्यूमेंट तैयार कर रहे हैं. तो लो जी हम टेबल बना रहे हैं, आप टेबल हैगा आप देखो जी हम टेबल बनाने के लिए मैं दोबारा होम के जाना पड़ेगा. तो हम देखो जी टेबल कितना बनाना,
we will go in PHP my admin. Database create karan de lihi, the user banon de lihi, apna database wizard ch gaye sige. Then now for creating the table, we will go here PHP my admin. Click here. After clicking here, you will select your database. So our database is, I think this one, our database is gpsstudent.com. This is our table. This one, this is our database. So sab to pehle apne database create select karna hai, koi bhi table nahi hai. Dekho agar apan our table database ka select kariye, jo 50 table honge. ਜਿਹੜੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਆ ਪਤਾ ਕਿੰਨੇ ਟੇਬਲ ਆ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਇਹ ਅੱਜ ਬਣਾਇਆ ਇਸ ਕਰਕੇ ਇਹ ਖਾਲੀ ਹੈ ਇਹ ਚ ਕੋਈ ਟੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤਾਂ ਫਸਟਲੀ ਵੀ ਵਿਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਦਾ ਟੇਬਲ ਟੇਬਲ ਦਾ ਨਾਮ ਆਪਾਂ ਨੇ ਜੋ ਨਾਮਕਰਨ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਇਹਦਾ ਤੇ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸੋਚਿਆ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਨੇਮ ਰੱਖਣਾ ਇਹਦਾ ਵਿਲ ਗਿਵ ਦੈਟ ਨੇਮ ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਾਲਮਸ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਇਹਦੇ ਚ 1 2 3 4 ਨੰਬਰ ਆਫ ਕਾਲਮਸ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤੇ ਆ ਤਾਂ ਠੀਕ ਹੈ ਗੋ ਪਹਿਲਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸੇਮ ਹੀ ਰੱਖਣਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਸਪੇਸ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਡੇਟਾਬੇਸ ਤੋਂ ਸਟ੍ਰਿਕਟਲੀ ਸਪੇਸ ਨਹੀਂ ਦੇਣੀ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਪਹਿਲਾ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣਾ ਫੀਲਡ ਦਾ ਨੇਮ ਸੀਗਾ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਆਪਾਂ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਇਹਨੂੰ ਇੰਟੀਜ਼ਰ ਚ ਹੀ ਲੈਣਾ ਇੰਟੀਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਮੈਕਸੀਮਮ ਡਿਫਾਲਟ ਵੈਲਿਊ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਅਗਰ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਵੈਲਿਊ ਐਂਟਰ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਬਾਈ ਡਿਫਾਲਟ ਕੀ ਵੈਲਿਊ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਬਾਈ ਡਿਫਾਲਟ ਕੁਝ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਔਰ ਇਹਦੀ ਮੈਕਸੀਮਮ ਲੈਂਥ ਆਪਾਂ 4 ਡਿਜਿਟ ਦਾ ਐਡਮਿਸ਼ਨ ਨੰਬਰ ਐਂਟਰ ਕਰਨਾ ਜਾਂ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਇਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 4 ਡਿਜਿਟ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਸਿਸਟਮ ਵਾਂਟ ਐਕਸੈਪਟ ਆਸ ਔਰ ਨੈਕਸਟ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡੇਟਾਬੇਸ ਦਾ ਰੱਖਿਆ ਹੈਗਾ ਕਲਾਸ ਕਲਾਸ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨੀ ਹੈ ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਵੈਰ ਕੈਰ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਵੈਰ ਕੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਬੱਚੇ ਦਾ ਜੋ ਕਲਾਸ ਹੈ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਆਪਾਂ ਨੇ ਰੋਮਨ ਚ ਲਿਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਮੈਕਸੀਮਮ 4 ਜਾਂ 5 ਕੈਰੈਕਟਰ ਦੀ ਹੋ ਸਕਦੀ ਹੈ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਨੇ ਰੱਖਿਆ ਸੀਗਾ ਨੇਮ ਆਈ ਥਿੰਕ ਫਿਰ ਆਪਾਂ ਨੇ ਨੇਮ ਆਪਾਂ ਭੁੱਲ ਗਏ ਨੇਮ ਦਾ ਫੀਲਡ ਬਣਾਈ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ ਆਪਾਂ ਨੇਮ ਦਾ ਫੀਲਡ ਭੁੱਲ ਗਏ ਆਪਾਂ ਚਲੋ ਨੇਮ ਦਾ ਫੀਲਡ ਵੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੁੰਦਾ ਸਿਰਫ ਜਸਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਓਵਰਵਿਊ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸੋ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਫੀਲਡ ਰਿਕੁਆਇਰਡ ਹੈਗਾ ਤੁਸੀਂ ਯੂ ਕੈਨ ਐਡ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਣਾ ਸੀਗਾ ਜੈਂਡਰ ਓਨਲੀ ਜੈਂਡਰ ਜੈਂਡਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ ਸਿੰਗਲ ਕਰੈਕਟਰ ਤੋਂ ਵੇਰੀਏਬਲ ਚ ਲੈ ਲਿਆ ਤੇ ਸਿੰਗਲ ਕਰੈਕਟਰ ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਆ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਹੈ ਆਈ ਡੋਨਟ ਥਿੰਕ ਸੋ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਟੈਸਟ ਵੀ ਲਿਆ ਜਾ ਸਕਦਾ ਵੈਸੇ ਆਪਾਂ ਵੈਰ ਕੈਰੀ ਲੈ ਲਿਆ ਇਹ ਚ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਹੀ ਕਰੈਕਟਰ ਐਂਟਰ ਕਰਨਾ ਹੈ ਮੇਲ ਜਾਂ ਫੀਮੇਲ ਓਨਲੀ ਤੇ ਦੈਨ ਸਬਜੈਕਟ ਸਬਜੈਕਟ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜੋ ਵੀ ਬੱਚੇ ਨੇ ਸਿਲੈਕਟ ਕਰਨਾ ਦੈਟ ਵਨ ਆਪਾਂ ਸਬਜੈਕਟ ਡਿਸਾਈਡ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਮੈਕਸੀਮਮ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਵੀ ਵੈਰ ਕੈਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਣ ਦੀ ਡਿਸਾਈਡ ਕੀਤੇ ਸੀਗੇ ਟੇਬਲ ਕਮੈਂਟਸ ਕੋਲੈਸ਼ ਕੋਲੇਸ਼ਨ ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਕੀ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈਗੀਆਂ ਤੁਸੀਂ ਖੁਦ ਸਟੱਡੀ ਕਰ ਲਿਓ ਮੈਂ ਕਦੇ ਯੂਜ਼ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਸਗਾਈਡ ਕਰਾਂ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕਦੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪੜੀ ਔਰ ਨਾ ਸੋਚਿਆ ਹੀ ਹੈ ਕਿਸ ਕੰਮ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਤਾਂ ਜਸਟ ਲੀਵ ਇਟ ਦੈਨ ਸੇਵ ਜੀ ਆਪਣਾ ਟੇਬਲ ਕ੍ਰੀਏਟ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ ਟੇਬਲ ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਦੇਖਾਂਗੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਟੇਬਲ ਹੈ ਆਪਣਾ ਨੰਬਰ ਆਫ ਟੇਬਲਸ ਵੀ ਕੈਨ ਕ੍ਰੀਏਟ ਮੋਰ ਵੀ ਹੈਵ ਓਨਲੀ ਅ ਸਿੰਗਲ ਟੇਬਲ ਇਨ ਦਿਸ ਡੇਟਾਬੇਸ ਹੁਣ ਜੀ ਆ ਜਾਓ ਇੱਥੇ ਅਪਡੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਡੇਟਾਬੇਸ ਕਨੈਕਟ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੋ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਆਪਾਂ ਨੇ ਪਿੱਛੇ ਟੇਬਲ ਤੋਂ ਐਂਟਰ ਕੀਤੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਉਹ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋ ਗਈਆਂ ਤਾਂ ਨਾਓ ਆਰ ਟਾਰਗੇਟ ਇਜ਼ ਦੀਸ ਕਿ ਦੀਸ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਵਿਲ ਹੈਵ ਟੂ ਇਨਸਰਟ ਇਨ ਦੈਟ ਟੇਬਲ ਤਾਂ ਇਨਸਰਟ ਕਿੱਦਾਂ ਕਰਨਾ 10 ਮਿੰਟ ਰਹਿ ਗਏ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ ਕਰਾਂਗੇ ਹੁਣ ਇੱਕ ਵੇਰੀਏਬਲ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਆ SQL ਕੋਈ ਵੀ ਲੈ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਬਟ ਆਈ ਟੇਕ SQL ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਕੁਐਰੀ ਐਡ ਕਰਾਂਗੇ ਜਿਹਦੇ ਥਰੂ ਵੀ ਵਿਲ ਐਂਟਰ ਦਾ ਡੇਟਾ ਕੁਐਰੀ ਇਨਸਰਟ ਕੁਐਰੀ ਆਈ ਥਿੰਕ ਯੂ ਰਿਮੈਂਬਰ ਯਾਦ ਹੋਏਗੀ ਇਨਸਰਟ ਕੁਐਰੀ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਸਿੰਪਲੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਇਹ ਇਨਸਰਟ ਇਨ ਟੂ ਟੇਬਲ ਦਾ ਨਾਮ ਹੈਗਾ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਦਿਸ ਵਨ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਰ ਟੇਬਲ ਨੇਮ ਸੋ ਯੂ ਕੈਨ ਰਾਈਟ ਦੈਟ ਟੇਬਲ ਨੇਮ ਡਬਲ ਕੋਟ ਚ ਲਿਖਣਾ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਇਨਸਰਟ ਇਨ ਟੂ ਟੇਬਲ ਨੇਮ ਦੈਨ ਫੀਲਡਸ ਤੇ ਬ੍ਰੈਕਟ ਲਿਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਗਰ ਕੋਈ ਫੀਲਡ ਆਪਣੇ ਬਲੈਂਕ ਛੱਡਣਾ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਡਾਇਰੈਕਟਲੀ ਵੀ ਆਪਾਂ ਐਂਟਰ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਵੈਲਿਊਜ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਇਸਦਾ ਤਰੀਕਾ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ ਫੀਲਡ ਚ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਐਂਟਰ ਕਰਨੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਫੀਲਡ ਹੈਗਾ ਆਪਣਾ ਕੋਲ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਕੌਮਾ ਸੋਰੀ ਵੈਲਿਊਜ਼ ਨਹੀਂ ਆਏਗਾ ਪਹਿਲਾਂ ਇਹ ਹੈਗਾ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਕੌਮਾ ਕਲਾਸ ਜੈਂਡਰ ਸਬਜੈਕਟ ਦੂਜਾ ਫੀਲਡ ਸੀਗਾ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਕਲਾਸ
gender, then subject, then values. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਚ ਵੈਲਿਊਜ ਪਾਣੀ ਆ. ਪਹਿਲੀ ਵੈਲਿਊ ਹੈਗੀ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਇੱਥੇ ਆਏਗੀ ਦਿਸ ਸੀਰੀਅਲ ਵਨ. ਦਿਸ ਇਜ਼ ਆਰ ਫਸਟ ਵੈਲਿਊ. ਸੋ ਹਾਊ ਟੂ ਇਹ ਵੈਲਿਊ ਇਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਪ੍ਰਿੰਟ ਕਰਾਉਣੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਡਬਲ ਡਬਲ ਕੋਟ ਚ ਨਹੀਂ ਹੋਏਗਾ. ਕਨਕੈਟੀਨੇਸ਼ਨ ਦੇ ਲਈ ਪੀਰੀਅਡ ਯੂਜ ਕਰਾਂਗੇ. ਦੈਨ ਦਿਸ ਡਾਲਰ ਪੋਸਟ ਸੀਰੀਅਲ ਵਨ, ਡਾਲਰ ਪੋਸਟ ਸੀਰੀਅਲ ਵਨ ਜਿਹੜੀ ਪਿੱਛੋਂ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਐਂਟਰ ਕਰਾਂਗੇ ਉਹ. ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਸਿੰਗਲ ਕੋਟ ਚ ਲੈਣਾ ਹੁੰਦਾ ਵੈਲਿਊਸ ਨੂੰ. ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਇਹ ਇੱਦਾਂ ਹੁੰਦਾ ਹੁੰਦਾ. ਇਨਸਰਟ ਇਨ ਟੂ ਸਟੂਡੈਂਟ ਪ੍ਰੋਫਾਈਲ ਜੂਨ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਕਲਾਸ ਜੈਂਡਰ ਸਬਜੈਕਟ ਦੈਨ ਵੈਲਿਊਸ ਜਿਵੇਂ ਇੱਕ ਦੋ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਕੌਮਾ ਦੈਨ ਸਿਕਸਥ ਸਿੰਗਲ ਕੋਟ ਸਿਕਸਥ ਦੈਨ ਕੌਮਾ ਦੈਨ ਸਿਕਸ ਐਮ ਦੈਨ ਕੌਮਾ ਦੈਨ ਫਿਜ਼ੀਕਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਇੱਦਾਂ ਕਰਨੀ ਹੈ ਜੀ ਵੈਲਿਊ ਸੈਂਟਰ. ਆਈ ਐਮ ਜਸਟ ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਿਰਫ ਗਾਈਡ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਲਿਖਿਆ ਵੀ ਕਿੱਦਾਂ ਵੈਲਿਊ ਸੈਂਟਰ ਹੋਣੀ ਹੈ. ਪਹਿਲੇ ਨੰਬਰ ਤੇ ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਆ, ਸੀਰੀਅਲ ਨੰਬਰ ਸਿੰਗਲ ਕੋਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੈਣਾ ਤਾਂ ਇਸ ਲਈ ਆਹ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦਾ ਕੌਮਾ ਐਂਡ ਐਂਡ ਦਾ ਕੌਮਾ ਆਹ ਵਾਲਾ. ਆ ਜਿਹੜੀ ਵਿੱਚ ਦੀ ਵੈਲਿਊ ਆ ਉਹ ਪਿੱਛੋਂ ਆਏਗੀ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਪਿਛਲੇ ਪੇਜ ਤੋਂ ਜਿਹੜੀ ਵੈਲਿਊ ਸੈਂਡ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਉਹ. ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਆਹ ਵਾਲਾ ਕੌਮਾ ਦੈਨ ਦਿਸ ਵਨ, ਇਹ ਕੌਮਾ ਹੋ ਗਿਆ ਪਿੱਛੇ ਆਹ ਕੌਮਾ ਕਲੋਜ਼ ਤੇ ਆਹ ਕੌਮਾ ਜਿਹੜਾ ਥੱਲੇ ਵਾਲਾ ਇਹ. ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਫਿਰ ਆਹ ਕੌਮਾ ਸਟਾਰਟ. ਇਹ ਸਾਰਾ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਕੰਪਲੀਟ ਕਰ ਰਹੇ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਤੱਕ. ਇੱਕ ਵੀ ਕੌਮਾ ਮਿਸ ਹੋ ਗਿਆ ਤਾਂ ਵੈਲਿਊਸ ਇੰਸਰਟ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ. ਦੈਨ ਡਾਲਰ ਤਾਂ ਫਿਰ ਆਪਣਾ ਸੀਗਾ ਪੀਰੀਅਡ ਟੈਲਰ ਡਾਲਰ ਪੋਸਟ ਦੈਟ ਇਸ ਨੈਕਸਟ ਵੈਲਿਊ ਆਪਣੀ ਸੀਗੀ ਕਲਾਸ. ਕਲਾਸ ਹੈਗੀ ਆ ਆਪਾਂ ਕੋਲ ਇੱਥੋਂ ਆ ਰਹੀ ਆ ਕਲਾਸ ਹੇਅਰ ਦਿਸ ਮੰਥ ਦਿਸ ਵੇਰੀਏਬਲ ਕਲਾਸ. ਦੈਨ ਫਿਰ ਇਹਨੂੰ ਕਲੋਜ਼ ਦੈਨ ਡਾਲਰ ਪੋਸਟ ਦੈਨ ਡਬਲ ਕੋਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੈਂਡਰ ਦੈਨ ਕਲੋਜ਼ ਡਾਲਰ ਦੈਨ ਸਬਜੈਕਟ. ਗੜਬੜ ਕਰਦੀ ਆਪਾਂ ਨੇ ਇੱਥੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਨੀ ਇਹ ਗੜਬੜ. ਇੱਕ ਵੀ ਮਿਸਟੇਕ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ, ਬਹੁਤ ਕੰਸੈਂਟਰੇਸ਼ਨ ਨਾਲ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ ਕਰਨੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ. ਇੱਕ ਵੀ ਮਿਸਟੇਕ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਖੱਜਲ ਹੁੰਦੇ ਰਹੋਗੇ ਵਾਪਸ ਵੀ ਐਰਰ ਹੈ ਕਿੱਥੇ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਐਰਰ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੇਰਾ ਡੇਟਾ ਇੰਸਰਟ ਹੋ ਰਿਹਾ. ਦੈਟ ਇਜ਼ ਅ ਡਿਫੀਕਲਟ. ਮੈਂ ਹੁੰਦਾ ਰਹਿਣਾ ਨੋਰਮਲੀ, ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਲਾਪਰਵਾਹੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ. ਕਈ ਵਾਰ ਪ੍ਰੈਸ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਕੰਮ ਤਾਂ ਕਿ ਜਲਦੀ ਕਰਨਾ, ਦੈਨ ਆਈ ਯੂਜ਼ ਟੂ ਗੈਟ. ਵੈਸੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਹੁੰਦੀਆਂ ਨਹੀਂ ਕਿਉਂਕਿ ਹੁਣ ਕਾਫੀ ਕੰਮ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਸਿਰਫ ਕਾਪੀ ਪੇਸਟ ਕਰਕੇ ਮਾੜਾ ਮੋਟਾ ਮੋਡੀਫਾਈ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਜੋ ਕੁਛ ਨਵਾਂ ਟੇਬਲ ਐਡ ਕਰਨਾ ਨਾ ਤਾਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿੱਕਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ. ਦੈਨ ਆਪਣਾ ਕੰਮ ਕੰਪਲੀਟ ਹੋ ਚੁੱਕਿਆ, ਬਰੈਕਟ ਕਲੋਜ਼ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਕੋਈ ਵੈਲਿਊ ਨਹੀਂ ਐਂਟਰ ਕਰਨੀ. ਦੈਨ ਸੈਮੀਕੋਲਨ ਐਸ ਦਿਸ ਬਰੈਕਟ ਕਲੋਜ਼. ਆਹ ਕਮੈਂਟ ਕਰਤਾ ਸੀ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਨੋਟ ਅ ਪਾਰਟ ਆਫ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮਿੰਗ, ਇਸ ਤੋਂ ਇਲਸਟ੍ਰੇਟ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ. ਤੇ ਕੁਐਰੀ ਆਪਣੀ ਬਣ ਚੁੱਕੀ ਹੈ ਜੀ. ਹੁਣ ਆਪਾਂ ਨੇ ਕੁਐਰੀ ਨੂੰ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ ਕਿ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਰਨ ਕਰਨਾ, ਕੁਐਰੀ ਨੂੰ ਰਨ ਕਰਨਾ ਐਂਡ ਚੈੱਕ ਕਰਨਾ, ਦੋਨੋਂ ਪ੍ਰੋਸੈਸ ਇਕੱਠੇ ਕਰਾਂਗੇ. ਇਫ ਡਾਲਰ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਕੁਐਰੀ, ਡਾਲਰ ਜੋ ਵੇਰੀਏਬਲ ਦਾ ਨਾਮ ਰਿਹਾ SQL ਉਹ ਪੈਰਾਮੀਟਰ ਇਹਦੇ ਭੇਜਣਾ, ਇਜ਼ਕਲ ਟੂ ਟਰੂ. ਅਗਰ ਤਾਂ ਕੁਐਰੀ ਸਹੀ ਹੈ ਬਿਲਕੁਲ, ਦੈਨ ਇਟ ਵਿਲ ਗਿਵ ਯੂ ਅ ਮੈਸੇਜ ਯੂਅਰ ਰਿਕਾਰਡ ਸੇਵ ਸਕਸੈਸਫੁਲੀ ਐਸ ਈਕੋ ਐਰਰ. ਕੀ ਐਰਰ ਆ ਉਹ ਵੀ ਆਪਾਂ ਡਿਸਪਲੇ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ. ਕਈ ਵਾਰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਐਰਰ ਹੈ ਤਾਂ ਕੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਇਹ ਸਾਨੂੰ SQL ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਫੰਕਸ਼ਨ ਹੁੰਦਾ ਐਰਰ ਦਾ, ਉਹ ਆਟੋਮੈਟਿਕਲੀ ਦੱਸ ਦੇਗਾ ਕਿ ਦਿਸ ਇਜ਼ ਐਰਰ. ਕੀ ਐਰਰ ਆ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਿੰਪਲੀ ਬ੍ਰੇਕ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਇੱਥੇ ਲਾਈਨ, ਉਹ ਡਿਸਪਲੇ ਹੋ ਜਾਏਗਾ ਨੈਕਸਟ. ਦੈਟ ਵਿਲ ਬੀ ਕਨੈਕਸ਼ਨ ਐਰਰ. ਆਹ ਫੰਕਸ਼ਨ ਡਿਸਪਲੇ ਕਰ ਦੇਗਾ ਐਗਜੈਕਟਲੀ ਕਿ ਕੌਮਾ ਮਿਸ ਹੈ, ਕੀ ਮਿਸ ਹੈ. ਸੋ ਐਵਰੀਥਿੰਗ ਇਟ ਵਿਲ ਟੈਲ ਅਸ ਦਿਸ ਐਰਰ ਫੰਕਸ਼ਨ ਵਿਲ ਟੈਲ ਅਸ ਕਿ ਕਿਆ ਮਿਸਟੇਕ ਹੈ. ਤੋ ਸੇਵ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚੋ, ਸੋਰੀ ਟੀਚਰਸ. ਸੇਵ ਕਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਥੋੜ੍ਹਾ ਵੇਟ ਕਰੋ.
नेट थोड़ा स्लो हो जाता, सेविंग से टाइम लग जाता, अदरवाइज तो कोई मुश्किल काम है नहीं है। चलो जी सॉरी सबमिट करते हैं। सेव्ड सक्सेसफुली, डेटा अपना सेव हो गया सक्सेसफुली, कोई एरर नहीं है। चेक करें डेटा बाकी में सेव हो भी गया या नहीं, फिर तो खोलेंगे। हो गया ही, देखो आप रहे सीरियल नंबर, आप रही सी क्लास, आप रहे जेंडर, आप रही सी अपने फिजिकल एजुकेशन दे स्पेलिंग पूरे नंबर ऑफ करैक्टर्स अपने 15 रखे से, आई थिंक 15 तो एक्सीड कर रहा है, जिन्हें एक करैक्टर ने एक्सेप्ट कर सकते हैं बाकी छड़ते। एक और डेटा एंटर कर दे, टाइम घट रहे मेरे ख्याल तो, फिर मीटिंग एंड होने वाली है। मैं चेंज कर देना इतों क्लास सिर्फ 5 कर देना, बाकी इतने पेंटिंग कर देने सबमिट करांगे, तो सेकंड रिकॉर्ड भी अपना सेव हो चुका है। देन जस्ट ब्राउज इट अगेन एंड यू विल सी दिस पेंटिंग वाला रिकॉर्ड भी सेव हो चुका है। तो दिस इज अ वे कितना आप रन कर सकते हैं इस फंक्शन, कितना डेटाबेस नाल कनेक्टिविटी करनी है। वी लर्न टुडे कि कैसे कनेक्टिविटी करनी है डेटाबेस के पीछे, कितना डेटा इंसर्ट। आई होप इट्स क्लियर टू यू। हाँ जी क्लियर है जी। हाँ जी शिबाना मैम इज इट क्लियर? यस सर। ओके मैम थैंक यू। तो अज लई इन्ना काफी, एक बार प्रैक्टिस कर लियो, बाकी अगे करांगे थोड़ा जावा स्क्रिप्ट करांगे अगली बार, या सिलेक्ट दी क्वेरीज या कुछ मॉडिफाई वगैरह करना कर सकते हैं। कोई डाउट है तो तुम पूछ सकते हैं। हाँ जी अनु मैडम दसो कुछ। क्लियर है जी मेरे ख्याल ना तुहानू ना। चलो जी एंड करिए फिर मीटिंग। हाँ जी एंड करिए जी अगर सहमत हो सारे। हाँ जी हाँ जी। हाँ जी थैंक यू। थैंक यू आई एम गोइंग टू एंड द मीटिंग। हाँ जी सर थैंक यू। थैंक यू सर।